हेलो फ्रेंड, इट्स मी श्रुति मिश्रा एंड वेलकम टू माय चैनल। जैसे कि मैं ज़्यादातर अपने चैनल पे सोप्स के रिव्यू बहुत शेयर करती हूँ और लोग पसंद भी बहुत करते हैं क्योंकि मैं बहुत डिफरेंट ब्रांड के सोप यूज़ करती हूँ और उसका रिव्यू आप लोग के साथ जल्दी से जल्दी शेयर करती हूँ। तो रिव्यू होने वाला है अगेन एक सोप प्रोडक्ट के बारे में एंड ये है नेचर्स का लैक्टो टैन सोप। गाइज ये टैन रिमूवल बाथिंग सोप है और विद मिल्क पाउडर, शी बटर एंड ग्लिसरीन। अगर आप जानना चाहते हैं कि ये सोप आपके लिए है कि नहीं तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा एंड मेक श्योर दैट यू हैव सब्सक्राइब माय चैनल। जिस बगल में लगा बेल बटन उसको प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा और प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई कोई कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट भी कर सकते हैं। चलिए नेचर्स एसेंस aromatherapy beauty solution lacto tan soap tan removal bathing soap with milk powder, shea butter and glycerin। नेचर्स कंपनी जो कि जिनका सुना हो कलर एसेंस ब्रांड भी नेचर्स का ही है और नेचर्स ब्रांड काफ़ी पुराना है, वेल नोन है। बहुत से सैलॉन हैं जो कि नेचर्स के प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, फेशियल के प्रोडक्ट्स इनके यूज़ किए जाते हैं। सो ये कंपनी ट्रस्टवर्दी है। अगर प्राइस की बात की जाए गाइस तो ये 75 ग्राम का सोप है। इसका प्राइस 55 रुपीज़ और शेल्फ लाइफ 3 ईयर्स की है। 3 ईयर्स तक आप इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव साइड सोप नहीं है, अफोर्डेबल प्राइस का है बट ईजिली अवेलेबल ये नहीं है हर स्टोर में, हर जगह पे नहीं मिलेगा। मैंने इसको ऑनलाइन नायका से मंगाया था, आप भी इसको ऑनलाइन चेक कर सकते हैं या फिर अगर आपको किसी शॉप में मिल जाता है तो आप ट्राई कर सकते हैं। अगर पैकेजिंग की बात करी जाए गाइस तो इस तरीके की कार्डबोर्ड पैकिंग में आती है, जैसे कि नॉर्मल कार्डबोर्ड पैकिंग में सोप आते हैं। इस तरीके से प्रोडक्ट की डिटेल पूरी मेंशन की गई है और अपने इंग्रेडिएंट्स भी मेंशन किए हैं। और अगर ओपन करूं तो इस तरीके का बार है। बार की फिनिशिंग बहुत अच्छी नहीं है बट स्मेल बेबी सोप की तरीके है, जैसे कि जॉनसन्स बेबी सोप से आती है। ये इस तरीके का बार है, अच्छे से नॉर्मल मीडियम रेंज का लेदर क्रिएट करता है, बहुत ज़्यादा लेदर क्रिएट नहीं करता है। अब इंग्रेडिएंट्स क्या मिक्स किए गए हैं: सोप नूडल्स, टैल्कम पाउडर, टाइटेनियम डाइऑक्साइड, डाइसोडियम एडिटा, ग्लिसरीन, मिल्क पाउडर, टाइनोपॉल CBX। इस तरीके के इसमें केमिकल मिक्स किए गए हैं बट इसमें पैराबेन नहीं है, लॉरियल सल्फेट नहीं मिक्स किया गया है। क्लेम क्या करता है: मिल्क प्रोटीन एंड शी बटर इनरिच स्पेशल टैन क्लियर सोप helps remove the epidermal sun tan, thereby restoring the nature fairness of the skin and also preventing pigmentation due to harmful sun. It mattifying and moisturizing effect is ideal for a climate and soap helps enhance facial and body glow। मतलब कि ये आपके ऊपरी जो लेयर पे सन टैन हो जाती है धूप की वजह से उसको कम करेगा और साथ ही साथ गाइज ये आपके जो होने वाली पिगमेंटेशन है उसको कंट्रोल करेगा और स्किन को मैटिफाइंग इफेक्ट देगा और मॉइस्चर लेवल को मेंटेन रखेगा, मतलब कि बहुत ज़्यादा ड्रायर नहीं करेगा स्किन को, ये इसका क्लेम है। और यूसेज सोप का कोई भी सब जैसे सोप नॉर्मली यूज़ की जाती है भी उसी तरीके का यूज़ किया जाएगा। मैं इसको रीड नहीं करूँगी कि सोप कैसे यूज़ करना है, आई थिंक सोप सभी को पता होगा कि कैसे यूज़ किया जाता है। सो फ्रेंड ये थी इस प्रोडक्ट की डिटेल। अब बात करें मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस की इस प्रोडक्ट के बारे में तो गाइस ये सोप मैंने यूज़ किया है बट मुझे जैसा फील हुआ कि इसके एक बार यूज़ करने पे आपकी टैन नहीं इतनी जल्दी रिमूव होगी बट अगर आप इसके 2 से 3 बार यूज़ करते हो तो आपकी टैन धीरे धीरे कम होने लगेगी। ये बॉडी को अच्छे से क्लीन करता है, साफ़ करता है, रिफ्रेशिंग सा फील होता है इसको यूज़ करने के बाद, बॉडी से ग्लो आता है, स्किन को ओवर ड्राई ये नहीं करता है। मुझे नहीं फील हुआ कि ये स्किन को कहीं से भी सूखा कर रहा है। थोड़ा सा साबुन घुलता है बट वो आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको सूखी जगह पे रखें, पानी में रखेंगे तो नॉर्मली हर सोप घुलने लगता है। स्किन टाइप की बात करें तो गाइज ये हर स्किन टाइप के लिए परफेक्ट है। आप अपनी बॉडी पे इसको यूज़ कर सकते हैं, अगर आपको सूट करे तो आप अपने फेस पे भी यूज़ कर सकते हैं। रिकमेंड करने की बात करें गाइज तो ये सोप मैं हाईली रिकमेंड करूँगी उन लोगों को जिनको टैन की प्रॉब्लम है, तो वो डेफिनेटली इस प्रोडक्ट को ट्राई कर सकते हैं। ये बहुत एक्सपेंसिव प्रोडक्ट नहीं, एक नॉर्मल रेंज का प्रोडक्ट है जिसको ट्राई करना कोई बहुत पॉकेट पे होल करने वाली बात नहीं होगी। सो फ्रेंड ये था मेरा छोटा सा रिव्यू नेचर्स लैक्टो टैन सोप के बारे में। आई होप आपको मेरा वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ उसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जस्ट बगल में लगा बेल बटन उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।